Good morning, students. Today we are in the English period. We will just discuss the poem. We can say a short poem. It is in elaborated form. The alchemy of nature. Now, this is the place where the small verse is being explained very nicely in the details of it with different examples to see in the alchemy of nature. Now, first word is what is alchemy? Alchemy means, actually it is a very Latin language. It is very old language. Alchemy, used for chemistry, or the chemical changes is to be happening in the some kind of metal. कोई भी metal में जब changes उनको नहीं पता था कि कैसे तरह change होता है, क्या change हो रही है, उसको alchemy कहा जाता था. They used to mean it under magic, कि अगर magical changes होते हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या हो रहा है, but there is a magical change, and that magical change was called as alchemy. Okay, now here we are talking about alchemy of nature. Raksha Badaria. Here, a small verse is given, a very small poem verse is given to see the world in a grain of sand, and a heaven will in the wildflower, and heaven in wildflower. Hold infinity in the palm of your hand, and eternity in eternity in an hour. Okay, now this says what? To see the world in a grain of sand. A grain of sand. एक sand का जब एक टुकड़ा आप हाथ में लेते हो, जो sand is a full of sand means when you catch hold in full मुट्ठी भर कर आती है, उसकी एक grain अगर आप हाथ में लेते हो, and you will see the full alchemy behind that formation of that grain of sand. अगर आप सोचते हो कि ये sand का ये कण किस तरह से बना है, how does it went on with full the changes, what was the changes made, how he was a rock coin, maybe a rock, from where that rock has traveled to come into that formation of sand. अगर ये चीज़ अगर आप में समझ में आ जाती है, then you will find the हेवन इन अ वाइल्ड फ्लावर. एक कोई भी फ्लावर आपको देखोगे कि आप उसको देखकर हेवनली फीलिंग ला सकते लाए आएगा आपके मन में. लाने से ज़्यादा यह हैगा कि आएगा आपके मन में. ओके, होल्ड एन इन्फिनिटी इन द पाम ऑफ योर हैंड. इनफाइनाइट मीन्स जिसका कोई डेफिनेट नहीं है. इनफाइनाइट का ऑपोजिट क्या है? डेफिनेट. तो आप समझ पा रहे हो, इनफिनिट मीन्स जो चीज़ डेफिनेट नहीं है. आपके ज़िंदगी में जो भी चीज़ आएगा, या फिर वर्ल्ड के लिए, आपके नेचर के लिए जो भी चीज़ जो डेफिनेट है, जो नहीं है, डेफिनेट नहीं है, नहीं जानते हम कि कल का दिन क्या आएगा, तो वी कैन जस्ट होल्ड इट इन टू आर द पाम ऑफ योर पाम. आपके हाथ में वो इन्फिनिट पावर, इतनी इटर्नल पावर, इटर्निटी की पावर, इटर्नल पावर्स यू विल हैव इन एन आवर. आपको वो फुल इटर्नल पावर आपके इसमें 1 घंटे में समझ में आपको आ जाएगा. पूरा इटर्नल पावर मीन्स इट एक्चुअली what does he means, that his full gist of the story will come into your hand. You will understand within no time. That is the thing. Okay, now we'll read again. Sometime as tiny as a grain sand can spark of an idea or imagination of a huge significance of the world. significance का word important मतलब है importance. यहाँ पर importance of world का ये आपको एक कण सिखा देता है. And okay, of the world, one can witness and experience the beauty of heaven in something as small as wildflower is derived as joyful forever. मतलब एक जंगली फूल जो खिला हुआ है जंगल पर, या फिर आपके सामने एक जंगली फूल छोटा सा खिला हुआ है, उसके अंदर भी आप उसकी सारा जो हैप्पीनेस है, जो उस फूल का ब्लूम होने का जो हैप्पीनेस है, वो आपसे पूरी समझ में आ जाएगी. उसकी पूरी मीन्स हैप्पीनेस, उसके अंडरस्टैंडिंग, उसकी इसमें आपकी दिल की उसके और उसके दिल की आप तक पहुंच जाएगी. Only one should have the eyes and the time to see it. That means there are hundreds of full means happiness around you.
हम क्या करते हैं, हम हमेशा जो नहीं मिला है, जो नहीं हमारे पास पहुंचा है, उसका कंप्लेन हम करते हैं, पर हमारे पास जो है उस चीज़ की कभी भी हम शुक्रिया अदा नहीं करते, या फिर हम थैंकफुल नहीं रहते हैं. वी हैव many things. Now today we are complaining that coronavirus is there, coronavirus is there, many things are there. But just think over, dear children, how much of time did you all get? Means how happily you can study at home. How can this time be utilized for your studies, for your upliftment, uh, and also the clearance of nature. This is also a very powerful part time you have got to spend with your family. I don't think hardly after this you will go for your 10th and 12th examinations and JEE and all those examinations, and आप कोई से भी एक रेस में भागने लगोगे, पर आप कभी तब सोचोगे कि वो जो टाइम हमने 6 महीने बिताई थी ना घर में, वो शायद फिर से कभी नहीं आएगा वापस. इतने हेल्दीली मम्मी पेरेंट्स के साथ रहना, ग्रैंड पेरेंट्स के साथ रहना, ये शायद कभी आपको मिले ना. So this is also having a positive point behind it, to just recollect our relationship, to recollect, reform our relationship, to bring it togetherness. ऐसे बहुत सारे घर हैं जहाँ पर पेरेंट्स को टाइम ही नहीं मिलता है एक दूसरे से मिलने के लिए. अब ये लॉकडाउन टाइम ऐसा है कि में भी गाँव में ना हो, सिटीज़ में होता हो, पर गाँव में भी है. वो इतना ज़्यादा काम में व्यस्त रहते हैं कि उनके पास वक्त नहीं है कि घर में क्या हो रहा है, बच्चे क्या सोच रहे हैं, बच्चे क्या कर रहे हैं. बट अजीब से अभी क्या है, घर के अंदर दरवाज़ा बंद करके जब बंद बांध दिया गया है, तो ऑटोमेटिकली वी स्टार्टेड थिंकिंग ऑफ आवर फैमिली मेम्बर्स, our the neighbors, or this relatives, and we have making the relationship, we can make the relationship more strong. So what he's saying, the end, that only if you have an eyes to see it, there is joy everywhere. Okay, infinite is endless space, infinite is endless space जिसका कोई definite नहीं है, आकार नहीं है. Anything can happen in infinite, but your small palm can hold the destiny of the earth through their efforts. मतलब आपको पूरे पाम, आपके मुट्ठी में पूरी दुनिया की खुशी. एक बहुत सालों पहले की एक गाना याद आ रहा है इसमें, क्या, बच्चा आपके हाथ में एक मुट्ठी में बंद है, क्या है, एक कुछ गाना है बच्चों का, मुट्ठी में है मेरी पूरी दुनिया की खुशी, या कुछ ऐसा कुछ एक गाना है. उसमें से वो जो गाने में वो बताना चाहते थे कि क्या है कि मुट्ठी में आप जब तक, बंद मुट्ठी में आपकी, हाँ एक कहावत भी है हमारे, बंद मुट्ठी लाख की खुले तो खाक की. बंद मुट्ठी मतलब क्या, आपके अंदर आपका जो डिटर्मिनेशन है, दैट इज़ देयर इन दिस, your determination, your strength, your willingly to work. You have what you can work, that will show later, but now you have this determination to go ahead. The eternity is endless, and just in your hour, eternity is an endless time, but just in an hour your life make difference of the world forever. एक घंटे में आपका कुछ यूँ पल बदल जाएगा और आपकी ज़िंदगी कुछ अलग हो जाएगी, एंड पल में कुछ से कुछ हो जाएगा. Great deeds can surpass the limit of time and space, never die. And this never, the great deeds never die. This that happens to be ending. Now we will go to the lesson, or a small verse, whatever been explained here, yeah, about the nature. Very nicely it is explained. Some words are there here, just mark those words. Maximum they are given here in the they are being given in the explanation meanings, but how does it go here, I will try to explain you that. We instinctively turn out outdoor activities and nature as the way of relaxing and enhancing our well-beings. What is instinctively, what do you mean by instinctively? By the nature of instinct, मतलब हमारे दिल में, it is feeded in us, it is done instinct, it is भी अंदर है हमारे कहीं, हमारी सिक्स सेंस के इंस्टेंस कहो या कुछ भी कहो, ये हमारे अंदर कहीं प्रेजेंट है. To turn out the door activities,
आउटडोर एक्टिविटीज़ को, सारे आउटडोर एक्टिविटीज़ बंद कर दो. आई वुड से दिस पोएम इज़ वेरी मच रिलेवेंट व्हेन वी आर इन द कंडीशन, टुडेज कंडीशन के साथ बहुत रिलेवेंट है ये, कि वी इंस्टिंक्टिवली टर्न आउट द एक्टिविटीज़ ऑफ द नेचर एंड एज अ वे ऑफ रिलैक्सिंग एंड एनहेंसिंग. हम क्या करते हैं, बहुत से वक्त देखिए हम बहुत ज़्यादा थक जाते हैं कुछ करते करते रेगुलर, इसमें हम जब थक जाते हैं तो हम क्या सोचते हैं कि नाउ वी विल डू, जस्ट थिंक ओवर एवरी, सब छोड़ दो बाजू में, एक जस्ट वी विल गो फॉर एन आउटिंग. हम इगतपुरी के पहाड़ में जाएंगे या फिर कहीं भी जाएंगे, वी विल जस्ट गो फॉर एन आउटिंग एंड वी विल थिंक ऑफ समथिंग डिफरेंट. ये बहुत सारा ज़्यादा जो ज़्यादा स्ट्रेसफुल हो ये ज़्यादा जल्दी करना होता है, क्योंकि ही हैज़ टू गो बैक टू हिज नेचर. क्योंकि इंसान एक्चुअली अ नेचुरल थिंग है, वो नेचर में रहना ज़्यादा पसंद करता है. बट जस्ट ये जो होड़ मची हुई है, मोर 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 मोर, आई वॉन्ट मोर, मीन्स मोर फेम, मोर नेम, मोर मनी, ये मोर का जो दिल मांगे मोर, ये जो मोर का ये जो लड़ाई में हम लग गए हैं, उसमें हमने हमारी ज़िंदगी कहीं तो भी बहुत ज़्यादा सीमित कर दी है. एंड वी हैव जस्ट स्टॉप्ड आवर लाइफ विथ ओनली एंड ओनली द रेगुलर लाइफ चोर्स. तो this is what he's saying. Instinctively when we relax and we enhancing means enriching means to just make it more rich. Okay, the nature smoothens and nurtures. the nature क्या करता है, तब हमें आराम देता है, रिलैक्स करता है. एंड नर्चर्स मतलब अपब्रिंग करता है सॉफ्टली. जैसे बच्चे को हम बड़ा करते हैं ना, मम्मी जैसे बच्चे को बहुत प्यार से बड़ा करती है, उस तरह से वो भी हमें वापस बड़ा अपलिफ्ट करता है, बड़ा करता है. Nature fulfills and motivates. Nature fulfills and motivates. Now, underline these words: fulfill, motivates. Nature whispers and commands. Whispers means, and many a times nature whispers in our ears. देखो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं जब आप लोगों के ज़माने में आप लोग छोटे हो, पर फिर भी आपके लाइफ में भी ऐसे हुए होंगे कि आपको ना कुछ चीज़ अच्छी नहीं लग रही है. अभी कुछ ऐसा है कि वी आर जस्ट बक्ड अप विथ एवरीथिंग एंड वी आर नॉट एबल टू कम आउट ऑफ द सम प्रॉब्लम. सम एक छोटा सा प्रॉब्लम है जो उससे हम नहीं निकल पा रहे हैं. हाँ, देन somebody comes and whispers us कि आप ऐसे करो, जस्ट डू लाइक दिस, गो लाइक दिस और डू लाइक दिस. ये विस्पर जो हम बोलते हैं तो हम क्या कहते हैं, भगवान ने हमें रास्ता दिखाया. ओके, भगवान या ऑलमाइटी, you tell it almighty, you tell it Jesus, you tell it Allah, makes no difference. I tell it nature. Nature means a power which is going around us, the power which is there in the nature comes and just lift you up and आपको ग्रो करने का एक मौका दिया जाता है कि जिस चलो ये पोजीशन पर यहाँ पर ये स्टक हो गया है, जस्ट गिव आउट ऑफ हमें कमांड्स. जैसे अब किसी ने कमांड किया है, किसने कमांड किया है, आज अगर लॉकडाउन बंद हो गया है, लॉकडाउन बंद होने के बावजूद अनलॉक पीरियड चल रहा है, पर फिर भी हम अंदर घर पे क्यों बैठे हैं, इसीलिए दैट इज़ ओनली वन रीज़न, दैट वी नो इफ़ वी आर एट होम वी आर सेफ. This command who has given us, the nature has given us command. This is the kind of commands which has been given us, which has been put into us, that you have to get up and you have to think over you, not only you, for your एसोसिएट्स वेर योर सोसाइटी. आप अगर खुद कोरोना वायरस के पेशेंट होते हैं, कोई भी इंसान अगर पेशेंट, वो घर पे भी बैठ सकता है तो क्या फ़र्क पड़ता है, पर वो जब घर पे बैठेगा उसके साथ और भी उसके घर वाले, उसके सामने वाले, उसके हाथ जिनके, क्योंकि वो टच में फैलता है तो क्या होता है, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फैलेगा. तो ऑटोमेटिकली व्हेन आई एम इन डाउट I should go and talk to a doctor or to take a medical help. Actually, this is what is the commands which the nature has built for us. Okay, now are you listening? The nature is saying, are you listening? When I do, it leaves me in a complete amazed form. Awful means awe is the amazed. It makes me amazed कि कभी कभी हम पूरे ताज्जुब हो जाते हैं, ये प्रॉब्लम से हम निकल भी जाते हैं, उभर भी जाते हैं, पर वो कैसा हो जाता है, किस तरह से समाधान होता है, किस तरह से निकल आते हैं उस चीज़ से, हमें पता नहीं चलता. Okay, and now one example is given here now, very nice example. I see this every day at my home. आप लोग भी देखते होंगे, मैं रोज़ इस चीज़ को घर पर देखती हूँ. We have a hibiscus plant. You know what is hibiscus plant? हाँ, जासवंद फूल, जासवंद जिसको बोलते हैं, या जिसको हम गणपति को चढ़ाते हैं, या उसको जासवंद का फूल जो है, या उस चीज़ को इन अ प्लांट इन आवर गार्डन,
हमारे गार्डन में भी है, आप लोगों के गार्डन में भी होगा। वो गार्डन में एक जासवंत के फूल का पेड़ है। ओके, एवरी फोर्थ नाइट अ फ्लावर ब्लूम्स इट ऑन इट। फोर्थ नाइट मतलब 15 डेज, एवरी 15 डेज द फ्लावर नीड्स टू ब्लूम। उसको एक फ्लावर, एक बड तैयार होता है, एक कली तैयार होती है। उसको बड़े होने कर उसको 15 दिन का टाइम लगता है। वो कली बड़ा होता है धीरे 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 धीरे, और उसको 15 दिनों के बाद वो खिलता है, वो पूरे फूल की तरह खिलता है। या एंड ऑन इट विंग्स ब्राइट एंड टेंडर। कितना रेड कलर का होता है, अलग अलग कलर्स के होते हैं, पर फिर भी रेड कलर इज़ वेरी कॉमन। तो वो इतना बड़ा फूल जो ब्राइट एंड टेंडर, ब्राइट एंड टेंडर मीन्स ब्राइट, यू नो व्हाट इज ब्राइट, एंड टेंडर इज सॉफ्ट होता है, डेलिकेट होता है। हाँ, दो द डे इट स्माइल्स, थ्रू आउट द डे इट स्माइल्स एंड द सन एंड डांसेस इन द विंड एंड ऑल। क्या होता है, वो जब खिलता है पूरे दिन भर में वो डांस करता है, वो खेलता है, वो खिला हुआ रहता है। इट ब्लूम्स लाइक अ रेड कलर, ब्लूम्स लाइक एनीथिंग, इट लुक्स वेरी नाइस एंड डांसेस विद द विंड एंड ब्लूम्स विद द सन। या बट इवनिंग अप्रोचेस एज एन ऑन, जब सनराइज सनसेट की तरफ आगे बढ़ता है, इट स्टार्ट्स विंटलिंग, इट स्टार्ट्स ट्राइंग टायरिंग। वो धीरे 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 अपने आप को सुकड़ लेता है, सुकड़ कर वो धीरे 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 अपने आप को छोड़ देता है। एंड द मॉर्निंग आफ्टर इट विथर्स कम्प्लीटली। नेक्स्ट दिन मॉर्निंग, सुबह तक आप देखोगे वो पूरी तरह से नम पड़ जाती है, पूरी तरह से नीचे हो जाती है और वो गिर जाती है पेड़ से कम्प्लीटली। एंड बाय इवनिंग इट फॉल्स एंड बिकम्स वन ऑफ द अर्थ अगेन। तो क्या होता है, फिर वो जो फूल इतना है वो पूरे जो है वो मिट्टी में मिल जाता है। तो बच्चों, यहाँ पर जो 15 दिनों की जो प्रैक्टिस है, 15 दिनों की जो एफर्ट्स है, वो 15 दिनों से वो छोटी सी कली का जन्म होने तक, वो अर्थ में मिल जाने तक, ये जो जर्नी है, इट इज़ सो ब्राइट एंड सो हैप्पी। बट वॉट हैपन्स, इट इज़ ओनली फॉर द मोमेंट, दैट वो एक दिन के लिए ना, एक दिन खिलकर अच्छे हंस और मुस्कुरा कर वो फूल को देखकर खुश होने के लिए, वो that for only one day or only for one reason it blooms for 15 days, it and goes again mixed into the mud and goes in as a manure for in the earth, and again that plant takes that manure from it and grows into another flower. This is what the cycle is going on. The flower comes to life only for one day, yet it does, and so in full splendor. What if we too live for our life throughout this, as is a means इनका कहना है, हम क्या करते हैं, सॉरी, हम क्या करते हैं, हम सिर्फ जमा करते हैं, ये चाहिए हमें, वो चाहिए हमें, वो चाहिए। देखो, जमा करना गलत है, अच्छा है, उस बात पर हम नहीं बात करेंगे, पर उस जमा करने के क्रेविंग में भागना, उस चीज़ के क्रेविंग पे, मतलब और चाहिए और चाहिए और चाहिए, इस मोर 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 का कोई एंड नहीं है। और सबसे बड़ी बात क्या है पता है, इंसान मोर उसके लिए नहीं करता, फिर वो क्या सोचता है, मेरा बेटा खाएगा, उसके लिए जमा करके रखो, फिर उसको बोलता है मेरा बेटा खाए, बेटे के बेटा को भी मिल जाएगा, एटलीस्ट तू पुश्ते नहीं, 3 पुश्ते खा सके, इतने धन मुझे जमा करके रखना है। वाई आर यू लिविंग योर लाइफ, वाई आर यू, ये ज़िंदगी आपको फिर से मिलने वाली है। इससे बेटर, इस क्रेविंग के पीछे जाने से बेटर, एन्जॉय योर लाइफ, जस्ट लिव अ लाइफ ऑफ दिस टाइम। अच्छा, ओके फाइन, दिस इज देयर, आई हैव टू डू ऑल दिस वर्क, आई हैव टू डू, आई हैव टू स्टडी, you know very well, you are 10th standard students, you all have to study, you have to study, you have to make your life, but सिर्फ वही करना है और वही ज़िंदगी। और सबसे बड़ी बात यह है बच्चों, ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप इंजीनियर बनो, डॉक्टर बनो तो ही आपकी ज़िंदगी बहुत सिक्योर्ड है। क्या कमाओगे, पैसा, पैसे। ऐसे मौके में देखो, अभी आज का जो सबसे एग्जाम्पल बेस्ट है, कहाँ काम आता है ये पैसा। आपको सब कुछ ठप करके अंदर घर पे बिठा दिया है, बिठा दिया था क्या, आपको कोई पैसा काम नहीं आता है। देन वी ओनली थिंक, ओ गॉड, व्हाट, हाउ विल सेव दिस, हाउ विल व्हाट विल हैपन, ये सब चीज़ें। बट व्हाट द ऑथर इज सेइंग, व्हाट द ऑथर इज सेइंग, एन्जॉय द नेचर, एटलीस्ट लिव अ लाइफ ऑफ वन डे। एक दिन, मैं नहीं, हम नहीं कहते कि रोज़ आप उसको एंजॉय करने निकलो, पर कम से कम जब एक दिन निकलो तब तो एंजॉय करो फुली, अच्छे से एंजॉय तो करो उस चीज़ को।
We went to a rocky beach and saw the spread of majestic ocean and the rock alongside, carved and sculptured by the shape of the water. The water is so gentle, rock so hard. Yet, as the water flows over it every day, for years, the rock gives in. आप लोगों ने अभी अभी लेसन सीखा है वेदरिंग का, आप लोगों ने वेदरिंग का जो लेसन सीखा है उसमें क्या सीखा आप लोगों ने? वेदरिंग के लेसन में भी आपने यही देखा है कि किस तरह वेद लास्ट ईयर आई लर्न ना वेदरिंग लेसन, तो उसमें आप लोगों ने क्या देखा है कि हाउ वाटर इज़ वेरी जेंटल, वाटर इज़ वेरी सॉफ्ट, वाटर इज़ वेरी लाइट, बट कॉन्स्टेंटली अगर आप वाटर के ऊपर आकर वाटर अगर रॉक को आकर धक्का मारता है या फिर कीप्स ऑन टेकिंग वेदर मीन्स कीप्स ऑन वेविंग द वाटर इनटू इट। आप अगर आप बॉम्बे गए हैं कभी तो आप ये चीज़ चौपाटी में या फिर जू के इसमें भी देखेंगे, बड़े बड़े पत्थर रखे हैं पर उस पत्थरों में से छोटे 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 वो अलग अलग शेप ले लिया है उन्होंने। किसके कारण? ये जो पानी का झपेटे मार मार के उसके ऊपर की लेयर को साफ कर दिया, उसको अंदर अलग अलग से शेप दे दिया। और क्योंकि क्या, बिकॉज दैट रॉक मे बी वेरी हार्ड बट द सॉफ्ट थिंग जो आपने पानी है उसको भी अपना छाप छोड़ने का, छाप वो सालों में छोड़ता होगा, वो एक दिन में होता है ऐसा नहीं है, वो सालों में होता है। वो छाप छोड़ने के लिए उसको साल लग जाते हैं, साल लग जाते हैं, पर उस चीज़ का इफ़ेक्ट है, इस चीज़ का इफ़ेक्ट है। दैट इज़ व्हाट ही वांट टू से। प्रॉब्लम्स आर कोरोसन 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 मीन क्लोसल, क्लोसल मतलब बहुत बड़ा है हमारे सामने। आज एक समझ लीजिए, एग्जाम्पल देती हूँ मैं आप लोगों को। एक बच्चा जो पालने से उतर कर पहली बार स्टेप बाहर निकालता है, उसके सामने भी वो हमारे लिए हम बहुत आसानी से यहाँ से वहाँ चलते फिरते हैं, but for that child, a small child, it becomes very colossal, it is become a very massive thing, it is a very big thing to lift one thing। वो कभी भी आपने बच्चे को देखा उसके हाथ में पेन दोगे ना, वो पेन पकड़कर हाथ से उठाए तो वो दिखाता है मैंने ये पकड़ा, मतलब it becomes a massive thing for him। but the problems are not more massive, but whatever you achieve from that is becomes, when you achieved it, it is yours, मतलब आपने उस पर जीत लिया आपने। प्रॉब्लम्स आर कोलोसल, सो कोलोसल एंड वी आर सो स्मॉल, येट वी परसिस्ट, वी डू एक्सेप्ट इट। हम जीते तो हैं, मर तो नहीं गए। हाँ, अभी ये देखिए ना, इतना बड़ा हम कभी सोच भी नहीं सकते कि इस तरह से हम आपको पढ़ाएंगे। कभी पहले कभी पढ़ाया नहीं था, अभी इसके बाद भी हम आपको इस तरह से पढ़ाएंगे। वी नेवर थॉट ओवर इट, बट we are doing it, we have learned many things, even teachers have learned many things, students have learned many things, parents are learning many things, but we are doing it and life is going on, that's all। We saw a small bit of grass peeping through the small crack and the concrete pavement, मतलब वो पेड़ में जहाँ पर उनको जगह मिलती है, एक छोटा सा क्या खिलता है वहाँ पर, एक छोटा सा पौधा निकल कर आता है, एक जीवन निकल कर आता है। It let us thinking however impossible things may look, देर इज़ ऑलवेज एन ओपनिंग, देर इज़ ऑलवेज एन ओपनिंग। देखो बहुत से वक्त हमें, अभी आप लोग वॉट यू विल सिक्योर मार्क्स, क्या मार्क्स एक्वायर करोगे वी नेवर नो, बट ऐसा कभी नहीं होता कि मार्क्स से ज़िंदगी है। अगर 10th स्टैंडर्ड में आपको 40% मिले, 80% मिले, 90% मिले, 98% मिले, 100% मिले, क्या ज़िंदगी वहाँ तक खड़ी रहती है? वो उस 100% के लिए वो 4 दिन, 6 दिन, 10 दिन, ओके 2 साल आप लोग उस आपको इंजीनियर बन गए, आप गोल्ड मेडलिस्ट बन गए, सब कुछ, क्या वो ज़िंदगी वहाँ पर खड़ी रहती है? यू हैव टू जस्ट गो अहेड, यू आर गोइंग अहेड, नथिंग, चाहे अच्छी खुशी हो या दुख हो, कोई भी चीज़ को हम खड़े नहीं रहते, इट गोज़ ऑन एंड ऑन। वी सॉ अ बेयर, it if left us thinking however impossible, it is impossible thinking may look, there is always an opening, it is always an opening। We saw the tree bare and the all leaves in the cold winter months, we thought it is chapter on was all over। कभी भी बरसात में बहुत फूल फूला रहता है, बहुत ब्लूम्ड रहता है ट्रीज़। हाँ, इसी ट्री को अगर आप जब पतझड़ के मौसम में या फिर
ठंडी के मौसम में देखो कि उनके सारे लीव्स गिर जाते हैं, पूरे लीव्स गिर जाते हैं, दे शेड देयर लीव्स एवरीथिंग, और इट इज़ इन द ऑटम सीजन दे शेड देयर फुल लीव्स. But when the spring season come again, with that say different change, one small single leaf comes out, and what is said, हमें ये देखकर लगता है कि अब ये पेड़ पूरा मर जाएगा. There is no leaf. How will it live? हाउ लीव्स के लीव क्या करता है, खाना बनाता है. तो ये बनाता ही नहीं है, बना ही नहीं पाएगा, तो हाउ विल इट, कैसे जिएगा. How will this plant live? But later on, as the spring comes, as a new season comes, again a small leaves come out, and that is how the full plant blooms again with the new and a different look. But 3 months passed, spring set in, and the tree was back to the green majesty once again, full of leaves, flowers, birds, and life. What if we too had an conviction? Conviction means a conviction means a strong belief, firm belief. We have a conviction that however difficult things are right now, it will not remain so forever. Remember, this too passes away. This too passes away. Now, here again, nothing stops anywhere. Everything passes away. चाहे दुख हो या सुख हो, कोई भी चीज़ रुकती नहीं है बच्चों, सब चीज़ निकल जाती है. You were a small child, everybody, the family persons were very happy when you were born, then the days went on, and now you're in such a stage where you are growing you are stepped to become a youth. Yes, you are already in youth, you are going to become an adult. या आपकी सोच विचार अभी एक और नेक्स्ट स्टेप है. एक पढ़ाओ आप एक पार कर चुके हो, एक पढ़ाओ में पैर देने वाले हो. फिर आपकी कॉलेज लाइफ स्टार्ट होगा, वो भी नहीं रुकेगा. बहुत सारे प्रैंक्स होते हैं, बहुत सारी मस्ती होती है, गर्लफ्रेंड्स बनते हैं, ये बनते हैं, फिर वो लाइफ होती है. फिर धीरे धीरे वो पढ़ाओ भी आगे जाते. फिर आपको 10th के बाद जैसे आपका एक हिस्सा ख़त्म हुआ, कॉलेज के बाद आपका दूसरा ज़िंदगी का हिस्सा ख़त्म होगा. तब आप लोगों को शायद वो ज़िंदगी साथ में लेकर, या उस ज़िंदगी की खुशियाँ, दुख, या जो रिमेम्बरेंस, जो यादाश्त, ये सब लेकर आपने आगे बढ़ जाना है. आगे बढ़कर क्या करना है, अपनी करियर बनानी है. करियर बनाते वक्त आपकी लाइफ में मे बी योर लाइफ पार्टनर विल कम, मे बी the same person you have selected in the college life, or may not be, somebody else will come. This goes on. Nobody have to stop there, and stopping is stagnant. कोई भी चीज़ जहाँ पर रुक जाती है वो स्टैगनेंट हो जाती है. रुक जाना मतलब उसमें मौस हो जाता है. मौस हो जाता है मतलब गंदगी जमा होने लगती है. जो चीज़ चलती जाती वो बदलती जाती है. धीरे धीरे आपको वो दुनिया को फेस करने के लिए तैयार करते हैं. ओके, वी सॉ एन आर्मी ऑफ एंट्स लगिंग एंड अ फ्लाई विच वॉज एटलीस्ट 10 times अ प्लांट एंट साइज. एक एंट को देखा है, इतना बड़ा कुछ एक बड़ा सा लेकर वो चलती है बारिश आने के पहले. क्यों? उसे पता है क्योंकि उसका वो काम है. द एंट्स ऑर्गेनाइज देमसेल्फ अराउंड एंड फ्लाई एंड around the fly and lift the total frails fillers. मतलब इट इज़ एक कॉकरोच, ये बहुत कॉमन सा एग्जांपल है. अगर आप कभी ऑब्जर्व करते हो, एक कॉकरोच, मरा हुआ कॉकरोच अगर आपको मिला, उसके आजू बाजू में बहुत सारी छोटी छोटी चींटियाँ होती हैं, और उस कॉकरोच के वज़न से, मतलब एक एंट के वज़न से वो कॉकरोच का वज़न 100 times ज़्यादा होता है. ओके, बट क्या करते हैं वो सारे छोटे एंट्स, क्या करता है, उसको फूड, वो उसका फूड है, तो इसलिए वो क्या करता है, वो धीरे धीरे सारे एंट्स उसको खींच कर लेकर जाते हैं. उसको आराम से धीरे धीरे लेकर जाते हैं, या फिर कभी कभी पार्ट्स में लेकर जाते हैं, थोड़ा सा हिस्सा लेकर के पहुँचा कर आए फोर्स है. यस, बिकॉज वाई, they are their food, that is your food, and they with the frail fillers means weak legs, and carried in quite distance. Their teamwork, perseverance. What is perseverance? कंसिस्टेंट एफर्ट्स, विद देयर कंसिस्टेंट एफर्ट. मतलब रेगुलर का जो एफर्ट है, जो कंटिन्यूस कॉन्स्टेंट एफर्ट है, रोज़ का एक तरह का आप लोगों का जो कॉन्स्टेंट एफर्ट है, रोज़ पढ़ते हो, रोज़ लिखते हो, रोज़ अपना स्पीड. इसके बाद आप लोग पेपर सॉल्विंग करना शुरू करोगे. जैसे पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा कि एक टाइम लगाकर 3 घंटे में टाइम लगाकर आप पेपर सॉल्व, क्योंकि ये जो हैबिट है, आपने कभी 3 घंटे, 1 घंटे, 1.5 घंटे, 2 घंटे का पेपर सॉल्व नहीं किया है इस तरह से, पर टाइम लगाकर सॉल्व करना, मतलब हाउ मच आई हैव टू
राइट, हाउ मच यू हैव टू, ये जो कंस्टेंट एफर्ट है कब दिखेगा, जब आपके जून महीने में आपको जून 21 को जो आपके हाथ में रिजल्ट आएगा, दैट इज अ कंसिस्टेंट एफर्ट, दैट इज अ कंस्टेंट एफर्ट, दैट इज कॉल्ड एज परसिवरेंस. वेर impressive, what if we too are consistent, steady, we are also steady, organize, focus. Spider web is delicate yet very strong. हम प्राइव स्पाइडर मैन हमने डिस्क्राइब कर लिया उसके लेकर, बट इट इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग. द रेनबो कलर्स आर रेनबो कलर्स द एंटायर स्काई. ऑयस्टर टेक्स अ ग्रेन ऑफ सैंड. ऑयस्टर मीन्स जो शिम्पल होता है ना, शिम्पल, वो एक सैंड का एक कण लेता है अंदर, किसी तरह से उसके शिम्प इसमें आ जाता है सेल में, और उस चीज़ को बंद कर कर अपनी अपनी कंपोजिशंस में, अपने उसके बॉडी फिगर, उसके बॉडी में जो सिकी सब्सटेंस होता है उससे वो क्या बनाकर दिखाता है, मोती. क्या बनता है, अ पर्ल. बट डजंट हैपन इन वन डे, इट हैपन्स टू टेक्स hundreds of years, it takes many years, days to make one that pearl, and it one pearl can prepare, it cannot be done by, आप नहीं डाल सकते ज़बरदस्ती कोई सिंपल को खोल कर उसमें कण डाल दे कि इसका हो जाए. ओके, that becomes the rainbow oyster takes a grain and sand, they open up with a pearl. Innumerable stars, innumerable means जहाँ पर uncountable, innumerable stars shines across the infinite sky. Clouds take a new shape on every and passing movement. Clouds have their own shape, but उनको जब passing movement में निकल जाना है, पास हो जाना है, तो वो अपने अपने शेप्स बदल कर वो निकल जाते हैं. The wind makes trees dance and unhindered passion. Unhindered means जिसका कोई stop, without disturbance. Without disturbance wind अपना अपना पास आउट करता है, और पेड़ अपने अपने मुताबिक उनके इससे without any movement they wave and dance. Water without hint of ego, with changes it forms according to the dictates of the sun and the wind. क्या होता है, water without an ego, they have an ego. मैं क्यों पानी से बर्फ़ बनूं, मैं क्यों बर्फ़ से पानी बनूं, they have an ego. नहीं, जिस तरह से क्लाइमेट लेके जाता है उस तरह से उसके चेंजेस कर करके ये सारा ईगो, सारा सेल्फ सेंटर्ड, सारा सेल्फिशनेस किस में है, इंसानों में है. We the people, we have these things, but no other. Even आप एक नेक्स्ट लेसन में आप पढ़ोगे एनिमल्स, उस एनिमल्स में भी वैसे ही आपको मैं वहाँ पर देखो, दे डोंट हैव एनी, दे आर वेरी सेल्फलेस. खाना दिया ठीक है, नहीं दिया, दे डोंट कम इन टू एंड बाइट यू दैट गिव मी फूड, दे विल नॉट डू दैट. When we see a caterpillar turns to butterfly, a flower turns into fruit, we experience the alchemy of the nature. We touch it and become a gold ourselves. We touch it and we change into our gold ourselves. We only change into a gold. उस चीज़ को, एल्कमी को समझो, उस एल्कमी को समझकर अपने आप में चेंजेस लाओ, अपने आप में चेंजेस लाकर तुम सोना बन जाओगे नेचर के साथ रहकर. तुम्हें सोना बनाने के लिए ही नेचर ये सब चेंजेस करता है, ये सिचुएशंस आपको देता है. ये सिचुएशंस में आप जब लड़ोगे रहोगे तभी तो आप उतने इतना स्ट्रॉन्ग और ये बनोगे. Okay, here the poem, it is actually a poem which is given an explanation. Yeah, has ends here. अब हम एक काम करते हैं, we will go to page number 37 and we will do the warming up. Rearrange the good qualities in each set of that in the first letter, and the first is done for you. Understanding, adaptable, tolerant, neat, एंकरेज, रिसोर्सफुल. ये 4 वर्ड से क्या होता है, नेचर तैयार होता है. यस, सेम वे सेल्फलेस एंड इंस्पायरिंग. व्हाट, हु इज सेल्फलेस एंड इंस्पायरिंग, हु इज सेल्फलेस एंड